એક ડાઈ સિલેક્શન ચાર્ટ લઈ લે તો દીપકને કઈ, અને અતુલને કહે કે ઓલી બુક છે કે નહીં. कवर एक बारी कवर खोल दीजिए कि ऑयल आने खोलना एक मिनट निकाल कर लो ना, फोकस पीछे कर लो. ये CNC प्रोफाइल में इतनी फिनिशिंग तो गैस वो बोल्ट नहीं ब्लैक, ये फिलिंग के लिए तो कितने 18 लीटर, ये 5 7 10 साल ये ऐसी रोड ये RLC 206 जो हमारा मॉडल है उसका ये डाई सिलेक्शन चार्ट है. इसमें होस का साइज दिया है, डाई का साइज दिया है, क्रैम्पिंग mm में माइक्रोमीटर में कितना सेट करने का है वो दिया हुआ है, कैप का ओडी कितना रखने का है, बिफोर और आफ्टर वो भी दिया है. ये R1 और R2 के लिए है, ये स्पाइरल के लिए है. स्पाइरल में कैप का ओडी थोड़ा ज़्यादा रहता है तो ये साइज दिया है और कितना mm क्रेम करने का वो दिया है. एग्जाम्पल हमको हाफ इंच R2 क्रेम करने का तो ये हाफ इंच R2 है. इसमें जो डाई नंबर है 24 लगेगा और वो डाई के ऊपर पंचिंग किया हुआ रहता है. उसको 3 mm माइक्रोमीटर सेट करके ये बिफोर और आफ्टर ये ऐसा साइज आप वर्नियर से माप के ऐसा साइज होना चाहिए. ऐसे ये टोटल दिए है 1438 हाफ इंच 38
3.5 3.8 1 इंच 3.4 सवा इंच 1.5 इंच 2 इंच और 2.5 इंच। तो ये अलग अलग होज के हिसाब से डाइस अलग अलग नंबर का रहता है, अलग अलग क्रैम्पिंग रहेगा, और बिफोर और आफ्टर कितना होना चाहिए ये चार्ट दिया है। ये नोट में ये है कि ये सिर्फ गाइडलाइन के लिए है, जैसे आपका होज कौन सा है इसके हिसाब से फिर आप माइक्रोमीटर सेट कर सकेंगे। पहले कटिंग करके इसके बाद स्काइविंग कर लेते हैं। जो लोहा काटने का जो कटर रहता है उससे ये स्काइविंग करने के बाद उसको फिटिंग हो जाएगा कैप, नट और निपर। ये स्काइविंग सिस्टम में एकदम इजी है। ये स्काइविंग हो गया है। वैसे ही स्काइविंग के बाद उसको धीमे धीमे हाथ से उसको कैप बॉडी में लगाते हैं, पाइप में। ये होज में कैप लगा दिया, बाद उसको निप्पल होज में हाथ से लगाते हैं। ये निप्पल लग गया। હવે છે ને એને અંદર जो है जिसमें डाइस लगती है छोटी छोटी 17 नंबर से लेके 71 नंबर तक की, तो ये ऐसे थ्रस्ट कॉलर में 8 मदर जो लगता है। अभी जो हम आपको डिस्प्ले कर रहे हैं वो मदर जो थ्रस्ट कॉलर में डाल दिया है। ऐसे एक एक करके 8 उसमें डाइस आ जाती है। ये थोड़ी सी लाइट ये थ्रस्ट कॉलर है जिसको क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज घुमाने से डाइस छोटी बड़ी हो जाती है। हो रहा हूँ एक एंटी क्लॉकवाइज घुमा के खोल के फिर पाइप लगाने का है। अभी हम पाइप लगा रहे हैं। ये चक को अभी हम क्लॉकवाइज घुमा के होज को उसकी जगह पे रख देते हैं। अभी ये होज लॉक हो गया, ये होज लॉक हो गया। माइक्रोमीटर सेट करने के बाद आपको कितना mm डेप्थ लेने का है, डेप्थ माइक्रोमीटर है। ये जब 0 होता है तो यहाँ लाइट ऑन ऑफ होती है। ये लाइट ऑफ होने से यहाँ 0 आ जाता है। ये 0 आ गया। 0 के बाद डाई सिलेक्शन चार्ट में देखने के बाद कितना माइक्रोमीटर सेट करने का है, इस हिसाब से ये 1 राउंड 2 राउंड 3 राउंड ऐसे माइक्रोमीटर चार्ट दिया हुआ है। ये माइक्रोमीटर सेटिंग जो है वो अभी हम आपको डिस्प्ले कर रहे हैं। ये माइक्रोमीटर यहाँ 0 दिया है। ये आप यहाँ आप जरा देखिए, ये 0 घूमते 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 अगर यहाँ ये 0 आ गया तो आधा mm हुआ। फिर हमने ये घुमा घुमा के फिर ये 0 आया तो 1 mm हुआ। 1 mm में यहाँ देखिए आप दिया है 1 mm, हाफ mm, 2 mm ऐसे यहाँ भी डिस्प्ले दिया है। अभी ये 2 चक्कर घुमाने के बाद 1 mm होता है। ऐसे ये 1.5 mm हुआ, फिर ये 2 हुआ, 3 हुआ। ऐसे आप घुमाते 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 देखेंगे तो यहाँ 1 2 3 4 5 यहाँ दिया है। यहाँ
तो ये मैक्सिमम 6 mm तक आप जा सकते हैं मैक्सिमम। इसमें 2 इंच 6 स्पाइलर भी आ जाएगा। यहाँ एंड आ गया। 24 नंबर, ये 24 नंबर डाइज में हापी 42 का होस क्रेम कर रहे हैं हम। उसमें 3.5 mm हमने क्रेम किया है। चक क्लॉकवाइज घुमाने के बाद हमने ये लॉक कर दिया है। 3.5 mm माइक्रोमीटर सेट कर दिया है। करने के बाद हम उसको मोटर ऑन करते हैं। मोटर ऑन करने के बाद क्रैम्प ऑन करना है और ये ऑपरेशन स्टार्ट हो गया। यहाँ डिस्प्ले होता है प्रेशर। ये क्रैम्पिंग कंप्लीट हो गया। क्रैम्प होने के बाद उसको एंटी क्लॉक राइट घुमाइए। घुमाने के बाद होस को निकाल दीजिए। हाँ उनकी सबकी इसमें से हाँ पीछे से ही गाइडलाइन के लिए गाइडलाइन ही होती है। बाकी उसको कहाँ ले जाना क्या है। मीटिंग एक दबाई दो काका आऊं ए कमा लाइट की जरूरत है। ना हैंडल के साथ दिखा वो हैंडल कैसे खींचेगा। चलो हो गया बस। नहीं तो यहाँ पे क्या कैसे डालेंगे? अच्छा अंदर ही आ जाएगा तो 2-2.5 इंच की सब आ जाएगा। ये अभी नहीं नाखी दे जा बस 12 इंच तक हमने सेटिंग 12 इंच तक की। अच्छा गैप दी अभी कर वेबसाइट में डलवा लेंगे। क्या मैं तो नहीं मेमोरी स्टिक है। मेमोरी स्टिक है फोटोग्राफ नहीं अभी वो अभी कंप्लीट हो जाएगा। फिर बड़ी हमने जैक बनाया पूरा ऊपर से। जब आप आए तो तभी था ना। जब आप आए तभी था ना वो पूरा वो तो पीछे किया हुआ था।
कल आप आए तभी यहाँ सिनेमा आपके हाथों में। हाँ हाँ और आपको एक चाहिए तो मेरे पास पड़ा है। हाँ पेन ड्राइव में पड़ा है पेन निकाले। अभी ये मैंने क्या किया है उसमें ये चेंज किया पोर्टेबल मैं भी उठा लेके जाऊँगा। अगर कोई मांगे तो मिल सकता है।